लड़के खूबसूरत नहीं होते हैं, कामयाब और बेरोजगार होते हैं, समझे ना। तुम कामयाब रहोगे तो अच्छे लगोगे, समझे, और कामयाब नहीं रहोगे तो अपनों को भी चुभने लगोगे। इसलिए कामयाब हो, समझे। अगर नहीं कामयाब होगे तो गूंगे भी बोल पड़ेंगे कि तुम्हारे में 10 कमियां हैं, और जिस दिन कामयाब हो जाओगे ना, दुश्मन भी कहेंगे कि बचपन से पता था कि कुछ करेगा। लड़के लोगों की कोई फीलिंग उलिंग देखने वाला नहीं है, और ना ही हम लोग को किसी से उम्मीद रहती है कि कोई हम लोग का ख्याल रखे कि तबीयत खराब हो गया है, सर दर्द कर रहा है, से कुछ नहीं मतलब रहता। वो बचपन से ही कभी कोई रखबे नहीं किया तो आदत पहुंची रहेगा। तबीयत खराब हो गया, साइड में जाके सूझ जाएगा। बस एक ही चीज पूछा जाता है लड़कों से, कमाता कितना है, और कुछ नहीं।